हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फूड एंड फिटनेस। मैं हूं किरण। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे छींक को रोकने के बारे में। क्या छींक को रोकना जानलेवा हो सकता है? इससे पहले इम्पोर्टेंट बात, अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, कई लोग छींक आने पर उसे किसी भी तरह रोकने की कोशिश करते हैं। कुछ लोग तो नाक को जोर से दबा लेते हैं, लेकिन चिकित्सा वैज्ञानिकों ने ऐसा ना करने की चेतावनी दी है। इनका कहना है कि ऐसा करने से कान का पर्दा फट सकता है या फिर दिमाग की कोई नस भी फट सकती है। छींक को रोकने का सामने आया एक मामला। विशेषज्ञों ने हाल ही एक ऐसे मामले की जानकारी दी है जिसमें एक 34 ईयर मरीज ने छींक को रोकने के लिए अपने नाक को दबा लिया और अपना मुंह बंद कर लिया। ऐसा करते ही उस व्यक्ति की आवाज़ बंद हो गई, तेज दर्द होने लगा और गले के दोनों ओर सूजन आ गई। जांच करने पर पाया गया कि उस व्यक्ति के मुंह और नाक का पिछला हिस्सा जो गले में था वह फट गया, जिससे उसे सबक्यूटेनियस एम्फीसेमा हो गया। इस सिचुएशन में हवा छाती की अंदरूनी दीवार की स्किन में घुस जाती है, जो जानलेवा होता है। फ्रेंड्स, आज मैंने आपको बताया है छींक को रोकने की गलती बिल्कुल भी ना करें। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि मेरी और भी आने वाली अच्छी अच्छी वीडियो के बारे में आपको अपडेट मिले। ईट हेल्दी, स्टे फिट, लिव हैप्पीली। बाय बाय।